राधे राधे गाइस, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आप पूनम पुलिस की वीडियो देख रहे हैं। तो आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही अच्छी नमकीन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, विंटर स्पेशल, जो घर पे बनाई है हमने और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सिंपल है बनाना। तो मैं आप लोगों को अगर इसकी फुल रेसिपी चाहिए, फुल वीडियो चाहिए, तो आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। उसके लिए आप लोग को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और मेरी फुल रेसिपी जो है ना वो लाइव वीडियो में आप लोग को मिल जाएगी। तो आप लोग फटाफट से जाइए और बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी लगने वाली नमकीन आप लोग देखिए और आप लोग भी विंटर में अपने घर पे बनाइए। बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी। बाय बाय, मिलते हैं रेसिपी के साथ।